कोविड काल में सांसें फूली हुई हैं, लोगों को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन नहीं मिल रहा। नतीजत लोग पल पल जिंदगी की जंग हारते जा रहे हैं। वाराणसी में ऑक्सीजन की कमी से लोगों के हाल बेहाल हैं और कोविड मरीज हलकाल हैं। हम आपको दो तस्वीरें दिखाते हैं, जहां पहली तस्वीर में कैसे एबीपी गंगा मरीजों की आवाज बनकर हुक्मरानों के कानों तक पहुंचा और जब जिम्मेदारों से सीधे सवाल किए गए तो पल्ला झाड़कर भागते हुए नजर आए। लेकिन एबीपी गंगा के सिस्टम से सवाल जारी रहे, जिसका नतीजा रहा कि आधी रात को ऑक्सीजन की खेप वाराणसी पहुंची है। दो तस्वीरें आप देखिए। तो जिन पर जिम्मेदारी है वो भाग रहे हैं। हालांकि सवालों का सिलसिला लगातार एबीपी गंगा की तरफ से जारी है। प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में कोरोना से निपटने के इंतजाम नाकाफी साबित हो रहे हैं और इन व्यवस्थाओं के कंट्रोलर सवालों से कन्नी काट रहे हैं। एबीपी गंगा ने इस कोरोना काल में अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी और अव्यवस्थाओं की खबरों को प्रमुखता से दिखाया। सत्ता में बैठे हुक्मरानों तक लोगों की संवेदना को पहुंचाने का काम किया, जिसके बाद वाराणसी में आनन फानन में मरीजों की जान बचाने के लिए ऑक्सीजन का टैंकर पहुंचाया भी गया। हालांकि इस दौरान कोविड की व्यवस्था को कंट्रोल करने वाराणसी पहुंचे एमएलसी अरविंद कुमार शर्मा से इस बदइंतजामी पर बात करनी जब एबीपी गंगा ने चाही तो वो चुप्पी साधे सवालों से बचकर भाग निकले। के शर्मा जी मौजूद हैं। शर्मा जी आप हमारे से देखिए, प्रधानमंत्री इस पूरे कार्यक्रम के पथ प्रभारी बनाए गए। शर्मा सर, बनारस में कोविड कंट्रोल की स्थिति क्या है? सर जिस तरह से सर आपको प्रधानमंत्री ने यहाँ का प्रभारी बनाया है, सर जनता करा रही है, ऑक्सीजन की कमी है सर जनता जवाब चाहती है, एबीपी गंगा के दर्शक जवाब चाहते हैं, क्या है स्थिति? कुछ तो आप देखिए, जवाब नहीं मिला, जवाब ना के बराबर। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, एबीपी गंगा, वाराणसी। और ये मौन बताता है कि जब आप कुछ करेंगे तब तो जवाब देंगे। हालात काबू से बाहर है। कोरोना संक्रमण के बीच बरेली से लोगों के गुस्से की तस्वीरें सामने आई हैं। यहां पर तीमारदारों ने एपेक्स हॉस्पिटल के मैनेजर को खंबे से बांधकर पीट दिया। बताया जा रहा है कि कोविड पेशेंट की डेड बॉडी बदलने और इलाज में लापरवाही से लोग गुस्से में थे, जिसके बाद अस्पताल में जमकर तोड़फोड़ हुई। इस दौरान पुलिस मौके पर पहुंची और मैनेजर को लोगों के चंगुल से छुड़ाया गया। मैनेजर की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। कोविड पेशेंट के साथ लापरवाही और बॉडी बदलने को लेकर गुस्सा था। हालांकि जनता को ऐसा नहीं करना चाहिए। गलतियां कई बार कई स्तर पर हो जाती हैं, लेकिन ये वही डॉक्टर्स हैं जो आपकी जान भी बचा रहे हैं। लेकिन अस्पतालों को भी ये सोचना पड़ेगा, कर्ता धर्ताओं को भी सोचना होगा कि ऐसी लापरवाही ना हो। कोरोना के इस बढ़ते प्रकोप के बीच परेशान करने वाली तस्वीरें प्रदेश के दो जिलों से सामने आई हैं। बरेली के ही रुहेलखंड मेडिकल कॉलेज और कोविड मरीजों को भर्ती नहीं किया जा रहा। बीती रात 5 घंटे तक अस्पताल के बाहर मरीज तड़पते रहे। अस्पताल प्रशासन ने गेट पर ताला लगा दिया। दूसरी तस्वीर प्रयागराज की है, जहां पर अस्पतालों में बेड को लेकर पिछले कई दिनों से मारामारी मची हुई है। ऐसा ही मामला कोविड लेवल 3 एसआरएन अस्पताल से भी सामने आया, जहां पर बेड खाली नहीं होने पर मरीज को भर्ती करने से इनकार करने के बाद डॉक्टर के साथ मारपीट की गई।